हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको इस वीडियो में इंदौर के चिड़ियाघर का व्लॉग शेयर करूंगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना। चलो स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग।
चलो चिड़िया है कि तोता है? होता है। तोता है ना? वो तो कितने है इसका? और हाँ ये तीन। यहाँ पे मम्मी ऐसे ही घूम रहे हैं, ऐसे ही पक्षी घूम रहे हैं। नहीं ऐसे ही घूम रहे हैं, ये तो ऐसे ही घूम रहे हैं। नहीं खुला है पूरा। देखती हूँ ना। हाँ ये काटता तो नहीं? ठीक है। छू नहीं सकते ना? काटेंगे। अच्छा मिट्टी है ये, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। खासियत ये है कि जब भी खुश होता है ना, इसके जो बाल है ना इसे पूरा ऐसे खोल लेता है ऐसे। अच्छा और ये जो पीले कलर का आप देख रहे हैं ना, इसका नाम 10 से 12 ऐसे पीले पीले कलर के ऐसे। हाँ वो बहुत अच्छा लग रहा है। तोता कितना अच्छा लग रहा है वो। हाँ ये गन्ने हैं सारे। कितना अच्छा ना मम्मी, इधर कितना मजा आ रहा है। वो क्या हो गया भाई? चलो अरे इधर देखो, ये तो बहुत अच्छा है ना मम्मी। मिट्टू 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 मिट्टू। वो मम्मी वो क्या है? घोंसला। हाँ हाँ
उनको देखिए। काटता है ये। कितना प्यारा है। मिट्टू कौन है ये? ये बोलता भी है। हाँ बोलती है ना। अच्छा बोलती है। हेलो हेलो चलो इधर इधर आएगा। इसको दरवाजा था ना ऑलरेडी खोल हेलो वो आएंगे अभी आएगी। हाँ हाँ अच्छा है। ये देखो इनका घर। हाँ हाँ मिट्टू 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 बाबू मिट्टू। मिट्टू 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 फोटो खिंचा ले। कितना सुंदर है। खींचो ना जल्दी। चल कैसे रही है, देख काम कैसे करके चल रहा है। कितना प्यारा। ले डर ही लगता है। खींच दिया। वो मैं आपकी चलो हाँ मेरे तो अंदर ही रखे थे। आलू का घर छोड़ना तू क्या हुआ? ले लिया ना। जानवर नहीं पक्षी है। थोड़ा दूर हो जाइए। सबको दे रहा हूँ, मैंने देख लिया। बहुत अच्छे हैं।
ये अपने आप आ गया। अबे मेरी खड़ेगी। हिलना नहीं, हिलना नहीं, हिलना नहीं। चलो आ जाओ मम्मी इधर।